इस्तग़फ़ार का मतलब पलटना है, टर्न होना है। इस्तग़फ़ार यानी फील गिल्ट इनसाइड, कि जो मैंने गलतियां की हैं खुदा मैं उससे माफी मांगता हूं, मैं उससे पलटना चाहता हूं। मेरे जहन ने गलती की, मेरी निगाहों ने गलती की, मेरी जबान ने गलती, मैं इंसान हूं परवरदिगार, पूरे साल मुझसे गलतियां हो गई, मैं पलटना चाहता हूं। इस्तग़फ़ार करें। आपका इंटरनल इस्तग़फ़ार आपके हाथ की तस्बीह